तो गाइज स्टडी ब्लॉक में एक गैजेट ऐड किए हैं जो कि टाइम क्लॉक है, जो कि टाइम बताया कितना घंटा मैं पढ़ा हूँ। और ये गैजेट का नाम है टक्सन। और ये देखिए कंपनी टक्सन है, यहाँ पर सारा चीज़ दिया हुआ। ये आपका वॉच टाइमर है और ये आप देख रहे होंगे 499 का। तो इतना का नहीं पड़ा है, एक कम दाम का ही पड़ा है, 150 का है। चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं और आपको दिखाते हैं।